Hello friends, my name is Aditya and in this video I will discuss some important and interesting points of Python programming language like dynamically typed feature of Python programming language, multi-paradigms supported by Python programming language. Let me discuss dynamically typed feature first. So there are basically two types of programming languages. First one is static programming language and another one is dynamic programming language. I am not talking about dynamically typed language or statically typed language. I am talking about static versus dynamic languages. Then I will discuss statically typed language and dynamically typed language. Fine. So a language is said to be static if we cannot write logic in that language. Suppose what I want to write a program that will perform addition of two numbers. So is it possible to write this program in HTML? No sir. Why? Because HTML is a static language. HTML is not a dynamic language. HTML does not support looping, conditions, operators and variables. It means HTML is a static language and we cannot write any type of logic in HTML. This is the meaning of static programming language. Now come to another type of programming language, that is dynamic programming language. A language is said to be dynamic if as a programmer we can write logic. Like in C we can write logic. C is a dynamic language. C++, Java, .NET, Python, PHP, these all are the dynamic programming languages. You can write any type of logic in these programming languages. Now, like C, C++, Java, .NET, Python. Now, all the dynamic languages are further divided into categories. First category is your statically typed programming language and second category is your dynamically typed programming language. What does it mean? If a language is statically typed, it means as a programmer, you are responsible to specify data type of a variable. Sir, suppose करते हैं हम एक variable को declare करना चाहते हैं in C programming language. Suppose variable का नाम हम लेते हैं I. This is the name of variable I. तो C language में मुझे क्या करना होगा, इस variable से पहले उसका data type specify करना होगा, like int, float, kind of. Now, if I have specified data type of this variable I, it means अब मैं इसके अंदर सिर्फ integral value assign कर सकता हूँ, like 10. But if I try to store this type of value, you will get syntax error. Hello, you will get syntax error. This is the meaning of statically typed language. Now, if I talk about dynamically typed language. Dynamically typed language. In dynamically typed languages, as a programmer, you are not responsible to specify data type of a variable. It is the responsibility of your language to decide data type of a variable based on assigned value. Suppose करते हैं, मेरे पास वही variable है I. अब इस I variable के अंदर मुझे कोई value store करनी है. तो पाइथन या कोई भी डायनेमिकली टाइप लैंग्वेज ये कहती है कि आप अपने वेरिएबल में वैल्यू असाइन करिए, लाइक 10. अब ये वैल्यू किस टाइप की है इसके बेस पर लैंग्वेज खुद डिसाइड करेगी कि ये वेरिएबल किस टाइप का होना चाहिए. लाइक यहां पर इंटरनली डिसीजन आएगा इंटीजर, मुझे लिखना नहीं है. तो अब दिस इज परफेक्ट in any dynamically typed programming language. Now, अगर मैं इस I के अंदर 20 store करता हूँ,
यहां पर एक ड्रॉबैक आएगा। डायनेमिक टाइप लैंग्वेज में अगर एज ए प्रोग्रामर आप लैंग्वेज से कहेंगे कि आप वैल्यू के बेस पर वेरिएबल का टाइप डिसाइड करवाइए, तो लैंग्वेज जितनी बार आप वैल्यू असाइन करेंगे वेरिएबल में उतनी बार डिसाइड करेगी कि ये आई वेरिएबल आपको इस टाइप का होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस पुअर हो रही है। यस, जितनी भी डायनेमिकली टाइप्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट स्पेशली पाइथन, जितनी भी डायनेमिकली टाइप्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं उनका परफॉर्मेंस हमेशा पुअर होगा स्टैटिकली टाइप्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से, नो मैटर उसका नाम पाइथन है या एबीसी है या एक्स वाई जेड है। अगर कोई कहती है कि मैं डायनेमिकली टाइप्ड हूं, सर स्लो होगा ही होगा। क्यों? उस प्रोग्राम में जितने वेरिएबल आपने बना रखे हैं, उन वेरिएबल को जितनी बार आपने इनिशियलाइज किया है, जितनी बार आपने वैल्यू असाइन करी है, उतनी ही बार पाइथन या उस लैंग्वेज का जो एनवायरनमेंट है वो डिसाइड करेगा कि अब वो वेरिएबल किस टाइप का होना चाहिए। सर ये डिसीजन लेने में कुछ समय नहीं लगेगा। कब लग रहा है? एग्जीक्यूशन टाइम पर। कितनी बार लग रहा है समय? सर हर बार, जितनी बार ये वेरिएबल में वैल्यू असाइन होगी उतनी बार ये डिसीजन लिया जाएगा। इसीलिए पाइथन की परफॉर्मेंस पुअर है। इसको जनरलाइज कर दीजिए, पाइथन की परफॉर्मेंस पुअर नहीं है, किसी भी डायनेमिकली टाइप्ड की परफॉर्मेंस पुअर होगी ही होगी। फाइन, नाउ दिस इज द फर्स्ट डिफरेंस इन डायनेमिकली टाइप्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। सो इफ आई कंक्लूड, सी, सी प्लस प्लस, जावा, डॉट नेट, दीज ऑल आर द डायनेमिक लैंग्वेजेस बट स्टैटिकली टाइप्ड। If I talk about Python, Python is also dynamic but dynamically typed as well as. Now, another difference between statically typed and dynamically typed concept is, suppose हम किसी भी ऐसी language में जो statically typed है, एक variable को लिखते हैं int I is equal to 10. Dynamically typed में भी मैंने यही statement लिखा is I is equal to 10। सर मेमोरी में एक बार इनको देखकर आते हैं कि मेमोरी में ये किस तरह से स्टोर किए गए हैं। मेमोरी के अंदर अगर मैं इसको विजुलाइज करता हूं, सर एक ब्लॉक बना होगा, उस ब्लॉक पर ये वैल्यू रहेगी, उस वैल्यू पर कोई ना कोई एक एड्रेस जनरेट हुआ होगा, लेट्स से 1000। सर इस ब्लॉक का नाम होगा आई। स्टैटिकली टाइप्ड लैंग्वेज में जितने वेरिएबल हैं, अगर उनका टाइप आप बता रहे हैं, तो उस वेरिएबल ने जो मेमोरी कंज्यूम करी है, उस मेमोरी का नाम वेरिएबल का नाम होगा, उसका एड्रेस आपका सिस्टम जनरेट करेगा। बट सर अगर मैं डायनेमिकली टाइप की तरफ चलता हूं, दिस इज नॉट द सेम एज स्टैटिकली टाइप्ड। सर ये ब्लॉक रिजर्व होगा, यहां पे 10 आएगा, इसका एड्रेस 1000 होगा, लेकिन सर इसका नाम आई नहीं होगा। क्या होगा फिर? सर आई एक अलग मेमोरी होगी, यहां पर ये वाला एड्रेस स्टोर कर दिया जाएगा, अब आई इसको रेफर कर रहा होगा। सो दिस इज द पिक्चर विद स्टैटिकली टाइप्ड मेमोरी एलोकेशन, दिस इज द पिक्चर विद डायनेमिकली टाइप्ड मेमोरी एलोकेशन। सो इन स्टैटिकली टाइप्ड मेमोरी एलोकेशन, variable actually store value, but in case of dynamically typed memory allocation, your variable does not store actual value, variable store address of that value। तो अगर मैं इसको C और Java के terms में बोलना चाहूँ, तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो I है, it is like your pointer variable or your reference variable। So in Python programming language, there is no concept of primitive data types। All the types are represented by reference type in Python programming language। Whether you write I equal to 10 or you are going to create object of your class, like a custom class। Now this is the feature of your first feature of Python programming language, that is statically typed or dynamically typed। Now let me discuss another important feature of Python programming language, that is Python supports multi paradigms। Let me spell out
multi para dims. So first we should know paradigm hoti kya hai. जब ये समझ में आ जाएगा तो मल्टी अपना समझ में आ जाएगा. पैराडाइम्स हमें ये बताती है कि किसी भी कोड को जब हम लिखेंगे तो उसको लिखने का वे क्या होगा. वे ऑफ राइटिंग इंस्ट्रक्शन इज डिफाइंड बाय पैराडाइम. इसको एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, है ना. सपोज करिए मुझे क्या करना है, इन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इवन ऑड का लॉजिक लिखना है. एक नंबर है मेरे पास, उस नंबर को चेक करना है कि वो इवन है या ऑड है. क्या करेंगे हम सर, सबसे पहले कुछ हेडर फाइल्स हैं लाइक हैश इंक्लूड एसक्यूडियो डॉट एच. देन सब लाइक दिस इज योर वेरिएबल इंट नम, जिसके बारे में आप पता करना चाहते हैं इवन है या ऑड है. अब इसकी वैल्यू आप रैंक टाइम पे ले सकते हैं या पहले से आप हार्ड कोड कर सकते हैं, डजंट मैटर. सर सपोज करिए मैंने यहां पे लिख दिया int num equal to 6. अब सर को लॉजिक लिखने जा रहा हूं मैं. इफ नंबर मॉडुलस डिवीजन बाय 2 इज इक्वल टू 0 देन प्रिंट एफ इवन, एल्स प्रिंट एफ ऑड. सर इस कोड को जब आप देखेंगे तो फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको लगेगा सर सही तो है. जब आप इसको बहुत ध्यान से देखेंगे तो आपको लगेगा सर समथिंग इज मिसिंग, एंड दैट मिसिंग थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट इन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. व्हाट इज मिसिंग हियर? सर आपने हेडर फाइल बना दी, कोई प्रॉब्लम नहीं है. आपने वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया, सर कोई प्रॉब्लम नहीं है. देखिए सर ये क्या कर दिया आपने, ये तो आपने कंडीशन लगा दी यहाँ पर. हमने कहा लगाना ही पड़ेगा क्योंकि चेक करना है ना नंबर इवन है या ऑड है. सर इन सी प्रोसीजरल पैराडाइम यूज होती है कोड को लिखने के लिए, और इन प्रोसीजरल पैराडाइम यू हैव टू राइट योर लॉजिक इनसाइड फंक्शंस. इट इज नॉट पॉसिबल टू राइट कंडीशंस, लूपिंग्स, प्रिंटेबल स्टेटमेंट्स and other type of logic at top level. At top level, you can include some header files. At top level, you can declare global variables. But at top level, you cannot write logic because C follows procedural paradigm. It means, आपने क्या करना होगा? इस कोड को रन करने के लिए एक छोटा सा चेंज करना होगा. वो चेंज क्या होगा? वो चेंज होगा कि सर इस लॉजिक को सिर्फ मान लिख दीजिए किसी फंक्शन के अंदर लिख दीजिए. लाइक मैंने यहां पर एक फंक्शन बना दिया void check. अब इस check फंक्शन के अंदर मैंने अपना पूरा लॉजिक लिख दिया. नाउ दिस इज करेक्ट. क्यों? क्योंकि ये हमारा कैसा है, अब प्रोसीजरल पैराडाइम को फॉलो कर रहा है, इसलिए अब ये हमारा सही होगा. सर मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन ये है कि हम फंक्शन क्यों बनाते हैं. Why we define function in any programming language, no matter it is C, C++, Java or Python. What is the general concept of function? अगर मेरे पास कुछ set of statements हैं that I need to reuse anywhere in my program, then instead of writing these statements again and again, बेटर क्या है, इन स्टेटमेंट्स को एक फंक्शन में लिख दीजिए और जब कभी आपको नीड है इस फंक्शन को जस्ट कॉल कर दीजिए. मींस सिंगल लाइन का आंसर वाई फंक्शन का रियूजेबिलिटी ऑफ कोड. अगर आपने कोड को रियूज करना है उस कोड को कहां लिखिए, फंक्शन में लिखिए. सर मैं आपसे ये कहूं कि मुझे कोड लिखना है सी में और उस कोड को मैं कभी रियूज नहीं करूंगा, तो क्या सी हमें अलाउ करेगा कि बिना फंक्शन के लिख लो? सर नहीं करेगा. क्यों? क्योंकि उसका पैराडाइम क्या है, प्रोसीजरल. तो सर ये तो प्रोग्रामर को फोर्स हो गया ना, जिस पर्पस के लिए फंक्शन बनाए गए हैं मुझे वो पर्पस है ही नहीं, मुझे वो यूज ही नहीं करना है, फिर भी क्या करना पड़ेगा, मुझे फंक्शन बनाने पड़ेंगे. क्यों? प्रोसीजरल पैराडाइम है ना सर. सी तो फिर भी ठीक है. अगर आप किसी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज के पास चले जाएंगे
तो उसका जो आपके पास फोर्स होगा वो और ज्यादा होगा। कैसे फोर्स करेगी वो? पहले लैंग्वेज बोलेगी क्लास बनाइए, फिर बोलेगी क्लास के अंदर मेथड लिखिए, फिर मेथड के अंदर अपना लॉजिक लिखिए। सर मैं क्यों बनाऊं क्लास? मुझे ऐसा सिखाया गया है कि क्लास में तब बनानी चाहिए जब मुझे ऑब्जेक्ट पे काम करना हो। सर पहले दिन का प्रोग्राम है, हेलो प्रिंट करना है, एक नंबर चेक करना है, इवन है या ऑड है, मुझे अपने कोड में ऑब्जेक्ट की जरूरत ही नहीं है। कुछ लैंग्वेजेस हैं जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड हैं, वो कहते हैं नहीं हमें इस बात से मतलब नहीं है कि आप पहले प्रोग्राम में ऑब्जेक्ट बनाएंगे या नहीं बनाएंगे, आपको क्लास बनानी ही पड़ेगी। लाइक जावा, अगर जावा के अंदर इस कोड को मैं आपको लिख कर दिखाऊं, तो सर पहले आप एक क्लास बनाएंगे, लाइक से टेस्ट, इनसाइड दिस क्लास यू विल राइट पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन स्ट्रिंग एरे, देन यू कैन राइट योर लॉजिक इनसाइड दिस मेथड। सर वाई मेथड मुझे यूज करना ही नहीं है। सर वाई क्लास, मुझे ऑब्जेक्ट बनाना ही नहीं है। सर यू हैव नो चॉइस इन जावा, यू हैव टू राइट योर लॉजिक इनसाइड क्लास। तो सर पाइथन में क्या ये सब अलाउड है? आंसर इज यस। पाइथन ने इस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करा। पाइथन के डेवलपर्स ने हमसे कहा कि अगर आपको कोड रियूज नहीं करना है तो आपको फंक्शन बनाने की कोई नीड नहीं है। आपको ऑब्जेक्ट्स अपनी वाली क्लास के नहीं बनाने हैं, लाइब्रेरी के बनाने हैं, ऐसे ही बना सकते हैं, अपनी खुद की क्लास बनाने की जरूरत नहीं है। अब अगर मैं इसको कुछ नाम दे दूं, उनकी बात करते हैं, तो फर्स्ट पैराडाइम which is supported by Python programming language is procedural, but it is by choice, it is not by force. अगर आपको लगता है कि आपको अपने कोड में फंक्शन बनाने चाहिए तो आप बनाइए, और आप नहीं बनाएंगे तो Python आपसे ये नहीं बोलेगी कि क्यों नहीं बनाया और syntax error नहीं। दूसरा, object oriented, अगर आपको लगता है कि आपने कुछ कस्टम क्लासेस बनानी हैं और उन क्लासेस के ऑब्जेक्ट पर आप काम करेंगे तभी आप सर क्लास बनाइए। अगर आपने लाइब्रेरी क्लासेस के ऑब्जेक्ट बनाने हैं तो आप डायरेक्टली बना सकते हैं, अपनी क्लास बनाने की उस केस में आपको नीड नहीं है। नाउ थर्ड वन इज व्हाट, और जो थर्ड वन हम लिखने जा रहे हैं मशीन लर्निंग एआई प्रोग्रामिंग में, ज्यादातर डेवलपर जब कोड लिखता है तो सर वो तीसरी वाली स्टाइल यूज करता है, That is imperative. Imperative paradigm means you can write your logic at top level directly without defining functions, without defining classes. Sir, जब कभी आप Python में hello print कराने जाएंगे तो पहला program आप इस वाली approach से बना रहे होंगे, आप ना function बनाएंगे ना class बनाएंगे। और जब आप लगभग 40% Python पढ़ चुके होंगे तब आपको समझ में आएगा कि फंक्शन क्या होता है, उसकी नीड क्या होती है। उस दिन आप फंक्शन पढ़ेंगे, पहले दिन आप फंक्शन नहीं पढ़ेंगे। जब आपको नीड आएगी Python में कि मुझे अपनी क्लास बनानी चाहिए, उस दिन आप अपनी क्लास बनाएंगे, पहले से क्लास बनाने की आपको नीड नहीं है। दिस इज द मीनिंग ऑफ इंपरेटिव प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। डायरेक्ट अपना फाइल ओपन करिए, राइट योर लॉजिक एट टॉप लेवल डायरेक्टली। ये लॉजिक इफ कंडीशन का हो सकता है, लूप हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, डेटाबेस कनेक्टिविटी हो सकता है, मल्टी थ्रेडिंग का लॉजिक हो सकता है। सर सीधे लिख दीजिए, कोई भी एंट्री पॉइंट, कोई भी क्लास का कंसेप्ट बाय फोर्स नहीं है, बाय चॉइस है। आप चाहे तो बनाए, आप चाहे तो ना बनाए। और सर एक और पैराडिग्म है जो प्रोसीजरल की तरह ही है। प्रोसीजरल में हम फंक्शन बनाते हैं और उन फंक्शंस के हम नाम रखते हैं, इवन फंक्शन, ऑड फंक्शन, ऐड फंक्शन, मल्टीप्लाई फंक्शन। सर एक और अप्रोच है जिसका नाम होता है फंक्शनल प्रोग्रामिंग। फंक्शनल प्रोग्रामिंग या फंक्शनल पैराडाइम, सर प्रोसीजर का मतलब ही फंक्शन होता है, और फंक्शनल प्रोग्रामिंग में भी फंक्शन बनाने होते हैं। डिफरेंस क्या है सर दोनों में? सर यहां पर जो आप फंक्शन बनाते हैं उनका नाम आप देते हैं, यहाँ पर जो फंक्शन आते हैं उनका नाम आप नहीं देते। इस प्रोग्रामिंग स्टाइल में आप फंक्शन बनाते हैं, उनका नाम नहीं होता, यूज एंड थ्रो फंक्शंस होते हैं, जिनको कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में लैम्डा फंक्शंस या लैम्डा कीवर्ड या एनोनिमस फंक्शन के नाम से जाना गया है। पाइथन ऑल्सो सपोर्ट दिस पैराडाइम। पाइथन के अंदर अब आपने अगर कोड लिखना है डायरेक्ट लिख दीजिए,
दूसरा फंक्शन बनाकर लिख दीजिए, फंक्शन का नाम दीजिए प्रोसीजरल। तीसरा फंक्शन बनाकर लिखिए, नाम मत दीजिए, दैट इज फंक्शनल प्रोग्रामिंग यूजिंग लैम्डा। नेक्स्ट वन इज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। अगर आपको लगता है कि आपको क्लास बनानी चाहिए तो आप क्लास भी बना सकते हैं। सो ये सारे फीचर अगर एक लैंग्वेज हमें दे देती है तो अब जो प्रोग्रामर है उसके पास चॉइसेस आ जाती हैं। वो फोर्स नहीं है कि आपको ये करना ही पड़ेगा, नहीं। शायद एक वजह ये है पाइथन को सिंपल कहने की, पाइथन के डेवलपर के पास बहुत सारी चॉइसेस हैं हमारे पास, और शायद सी और जावा को हम उस लेवल पर सिंपल नहीं कह पाएंगे जो हम पाइथन को कह देते हैं, क्योंकि वहां पर हमारे पास क्या नहीं है, वहां पर हमारे पास चॉइसेस नहीं है, हमारे पास वहां फोर्स है कि हमें ये करना ही होगा। गेटिंग माई पॉइंट? सो इन दिस वीडियो I have discussed only two interesting points of Python programming language, like dynamically typed feature of Python. Second one is paradigms, multi paradigms of Python. In the next video, I will show you how to compile Python program. Industry के अंदर एक rumor है कि Python तो interpreted programming language है. सर Python के program को भी compile किया जा सकता है. क्यों करना पड़ेगा उसका मैं हिंट आपको देकर जा रहा हूं, नेक्स्ट वीडियो में इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। अगर आपने कोई सॉफ्टवेयर बनाया और उसे आप अपने क्लाइंट को डिस्ट्रीब्यूट करने जा रहे हैं तो क्या उसे सोर्स कोड दे देंगे अपना? अगर कंपाइल करके नहीं देंगे तो सोर्स फाइल दे दें, डॉट पीवी फाइल दे दें उसे, हमारा सारा कोड वो देख लेगा और उसमें चार लाइन चेंज करके मार्केट में अपने नाम से आ जाएगा वो तो। मुझे उस केस में जरूरत पड़ सकती है अपने कोड को डिस्ट्रीब्यूट करना है कंपाइल करके, मैं उसे अपना सोर्स कोड ना देकर इंटरमीडिएट कोड या कंपाइल कोड दूंगा। दूसरा रीजन, सर हो सकता है कि जिसने आपसे सॉफ्टवेयर बनवाया है वो आपसे बोलेगा पार्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आपको सोर्स कोड देना होगा। अब सोचिए अगर हम उसे सोर्स कोड देना ही है तो फिर कंपाइल करने का मतलब नहीं बचता, एक्सप्लिसिटली होता है। कब? आपने सॉफ्टवेयर बनाकर दिया अपने क्लाइंट के लिए, उसने रन कराया, सर जब रन होगा इंटरप्रेटर उसे कंपाइल करेगा, उसके बाद उसका एग्जीक्यूशन करेगा। अब सर वही सॉफ्टवेयर उसने दोबारा रन करा, ये मत सोचिएगा अब कंपाइल नहीं होगा। अगर आप सोर्स फाइल देंगे इंटरप्रेटर के लिए, जितनी बार आप रन करवाने जा रहे हैं उतनी बार आपको क्या करेगा, इंटरप्रेटर आपका कोड कंपाइल करेगा। सर परफॉर्मेंस खराब नहीं हो रही है? एक तो हमारा पाइथन लैंग्वेज वैसे ही डायनेमिकली टाइप्ड है, परफॉर्मेंस वैसे ही पुअर होती है। अब आप उसमें जितनी बार एग्जीक्यूशन हो रहा है उतनी बार कंपाइल भी कर रहे हैं, सर इनका सॉल्यूशन क्या है? एक्सप्लिसिट कंपाइलेशन, नॉट इम्प्लिसिट कंपाइलेशन। थैंक यू वेरी मच।